हेलो स्टूडेंट्स, मैं एक सेकेंड आई एम सॉरी बट स्टूडेंट, ये तो आपने सुना ही होगा कि जब हम किसी काम की स्टार्टिंग करते हैं, किसी काम की शुरुआत करते हैं और कोई इसमें छींक जाता है तो हमारे बड़े कहते हैं अब इस काम की शुरुआत मत करो, इस काम को स्टार्ट मत करो, छींकना अपशगुन होता है। तो स्टूडेंट, क्या छींकना अपशगुन है? साइंस में इसका क्या जवाब है, चलिए समझने की कोशिश करते हैं। मैं MS खान एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्रेन बूस्टर। लेट्स स्टार्ट। तो स्टूडेंट, छींकना अपशगुन है या नहीं है? इवन स्टूडेंट, अगर मैं बात करूं जापान की, जो हमसे बहुत आगे है, इस काम में भी आगे है। मीन्स जापान में जब कोई छींकता है, जब कोई एक बार छींकता है तो बोलते हैं तुम्हारे बारे में अच्छी बातें हो रही हैं। जब कोई 2 बार छींकता है तो बोलते हैं तुम्हारे बारे में बिल्कुल अच्छी बातें नहीं हो रही हैं। और कोई जब 3 बार छींकता है तो बोलते हैं तुम्हारे बारे में बहुत बुरी बुरी बातें हो रही हैं। वहीं यूरोपियन की हम बात करें तो यूरोपियन बोलते हैं, यूरोपियन का मानना है कुछ लोगों का कि जब हम छींकते हैं तो हमारी सोल कुछ सेकंड के लिए हमारी बॉडी से बाहर निकल जाती है, और जब कोई ब्लेस यू बोलता है तो वापस आ जाती है। स्टूडेंट, तो क्या ऐसा होता है? साइंस में इसका क्या जवाब है स्टूडेंट? चलिए समझने की कोशिश करते हैं। स्टूडेंट, छींकना कोई अपशगुन नहीं होता, छींकने में हमारी सोल बाहर नहीं निकलती। साइंस कहती है छींकना हमारी बॉडी का एक इनवॉलेंट्री पावरफुल रिफ्लेक्स एक्शन होता है। ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि स्टूडेंट, हमारी नाक जो होती है, हमारी नाक के अंदर एक खाली जगह होती है, कैविटी होती है स्टूडेंट, उसको हम बोलते हैं नेजल कैविटी। और नेजल कैविटी के अंदर नेजल एपिथेलियम, नेजल म्यूकोसा होते हैं, जो हर टाइम म्यूकस मेम्ब्रेन म्यूकस को सिक्रीट करती रहती है। स्टूडेंट, वो सिक्रीशन थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का होता है, इसको हम नाक के नाम से जानते हैं। और हमारी नोज में, हमारी नाक के अंदर कुछ हेयर्स होते हैं जो इस तरह से एक दूसरे में, इस तरह से ये कह सकते हैं फंसे रहते हैं, एक दूसरे से मिले हुए होते हैं, और कुछ उसके बीच में लगी रहती है हमारी ये म्यूकस। अब स्टूडेंट, हमारा जो बाहर से हवा आ रही होती है, जो बाहर से एयर आती है, उसके अंदर जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, कुछ वायरस होते हैं, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, तो ये उस नेजल म्यूकस से जुड़ जाते हैं, उस पर चिपक जाते हैं। और जो इम्प्योर एयर हमारी बॉडी के अंदर जानी थी, वो प्योर होकर हमारी बॉडी के अंदर, यानी इट मीन्स हमारे फेफड़ों तक जाती है। तो इट मीन्स हम बोल सकते हैं कि हमारी नाक एयर को एक तरह से फिल्टर करने का काम करती है स्टूडेंट। और वहीं जब ये इरिटेंट हमारी नेजल कैप, क्योंकि हमारी नेजल एपिथेलियम सेंसिटिव भी बहुत होती है, तो क्या करती है, एक बहुत पावरफुल इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्स एक्शन होता है, और जिसके थ्रू ये सारी डस्ट जो अंदर जमा हुई है, ये सारी की सारी डस्ट को बाहर निकाल देती है। इसे ही हम लोग छींक कहते हैं। वहीं नॉर्मली कॉमन कोल्ड के अंदर राइनो वायरस जब हमारी बॉडी के अंदर आता है तो ये हमारी नेजल एपिथेलियम को इरिटेट करता है और बार बार हमें छींक आते रहते हैं। इट मीन्स बार बार इनवॉलेंट्री पावरफुल रिफ्लेक्स एक्शन होता रहता है। वहीं पर जब कभी सीरियस कंडीशन हो जाती है और ये वायरस बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अटैक करता है, तो हमारी नेजल एपिथेलियम की नेजल मेम्ब्रेन, ये नेजल एपिथेलियम स्वेल हो जाती है और म्यूकस का सिक्रीशन बढ़ जाता है, और जिसे हम बोलते हैं बहुत तेज़ जुकाम हो रहा है। ऐसी कंडीशन के अंदर जिसमें आपको बहुत तेज़ जुकाम, यानी बहुत बार बार छींक आ रही है, या आप सुबह उठते के साथ ही देखते हैं और आपको फिर छींक आती है, तो ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, उससे उसकी सलाह लेनी चाहिए। बट छींकना कोई अपशगुन नहीं है, छींकने से कोई सोल बाहर नहीं निकलती है, ठीक है? तो छींकना हमारे बॉडी का इनवॉलेंट्री पावरफुल रिफ्लेक्स एक्शन है। आई होप से ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आया, वीडियो समझ में आई है, तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।